नमस्कार दोस्तों। खर्राटे, जी हाँ, आज अपन बात करेंगे खर्राटों के बारे में। दोस्तों, पहले क्या होता था कि जब भी अपन घर पे जाओ और कोई बड़ा बुजुर्ग सो रहा है तो लोगों का मानना होता था कि वो अच्छे नींद में सो रहे हैं, इसलिए खर्राटे आ रहे हैं, आराम की नींद में सो रहे हैं। लेकिन अब जागरूकता बढ़ गई है, लोग और समाज जागरूक हो रहा है और साइंस भी डेवलप हो रही है। तो ऐसे में हमें ध्यान रखना चाहिए, खर्राटों के बारे में थोड़ी हमें नॉलेज भी हो और हम उस पर विचार जरूर करें। तो दोस्तों, खर्राटे आते क्यों हैं इसको समझेंगे। दरअसल होता क्या है, हम जो सांस लेते हैं ना, वह अपने नाक से होकर, फिर यहाँ नाक के पीछे के भाग से नेजोफेरिंक्स से होकर, और फिर मुंह के पीछे के भाग से होकर श्वास नली में जाती है, तब हम सांस लेते हैं, और फिर लंग्स तक जाती है। जब सांस बाहर निकालते हैं तो लंग से सांस बाहर आके यहाँ ट्रैकिया, लैरिंग्स, फिर लैरिंगोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स, नेजोफेरिंग्स से होते हुए नाक से निकल के बाहर जाती है। इस प्रक्रिया के दौरान अगर आपकी सांस अंदर जा रही है या बाहर आ रही है, वह आराम से जाती है तो आपको खर्राटे की आवाज़ नहीं आती है। लेकिन अगर मान लो इस पूरे रास्ते में कहीं भी अड़चन आती है, तो जो हवा अंदर जा रही है या बाहर निकल रही है, उसके कारण से आपके जो सॉफ्ट टिश्यू या ऊतक होते हैं उनमें कंपन होता है, यानी वाइब्रेशन होता है, और उन कंपनों या वाइब्रेशंस के कारण से खर्राटे की आवाज़ आती है। अच्छा, कंपन क्यों होता है? नॉर्मली तो कुदरती यहाँ जगह काफ़ी ज़्यादा होती है, लेकिन अगर यहाँ पे किसी तरह की बीमारी है या सूजन है या वजन ज़्यादा होने के कारण से यहाँ पे जगह कम हो रही है, तो हवा का आवागमन रुकता है और उससे इन सॉफ्ट टिश्यू में वाइब्रेशंस आते हैं और खर्राटे आने लगते हैं। आप कैसे जाने कि खर्राटे तकलीफदायक हैं? तो यदि आपके या आपके परिवार वाले के सोते टाइम में खर्राटों के कारण से सांस भी साथ में बीच बीच में रुकती है और नींद भी डिस्टर्ब होती है, या फिर नींद पूरी नहीं होती है, या फिर वो बोलते हैं कि मैं तो ऑफिस में बैठे बैठे भी झपकी आने लगती है, इसका मतलब है रात को नींद पूरी नहीं हुई। कुछ लोग कहने लगते हैं कि ये सज्जन तो बैठे बैठे ही सो जाते हैं, इसका मतलब ये है कि उनकी रात में नींद अच्छी नहीं हुई है, और इनडायरेक्टली पता चलता है कि शायद उनको एक खर्राटों की तकलीफ रही हो। या फिर आपका वजन मापदंडों के हिसाब से ज़्यादा है, या आप इसके साथ साथ ब्लड प्रेशर और बीपी, यानी बीपी, ब्लड प्रेशर और हार्ट की बीमारियों से तकलीफ है आपको, तो आपको सलाह रहेगी कि आप अपने खर्राटों के बारे में बहुत ही सावधानीपूर्वक विचार करें और अपने विशेषज्ञ नाक कान गला रोग डॉक्टर को दिखा लें। वह आपके नाक की दूरबीन से जांच करेंगे, गले से भी जांच करेंगे, और यदि जरूरत पड़ी तो एक्सरे या सीटी स्कैन भी निकालेंगे, जिससे कि आपके यदि यहाँ कोई तकलीफ है तो उसका पता चल जाएगा। साथ में एक और सोते हुए एंडोस्कोपी भी करते हैं, और आपके नींद के पैटर्न के लिए भी स्लीप स्टडी भी करते हैं। इससे आपका वर्कअप हो जाता है। यदि जरूरत पड़ी तो कुछ और भी आपके ज़रूरत के अनुसार जांचें होंगी, और फिर आप उसके हिसाब से इलाज कराएंगे तो आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। रखें अपने स्वास्थ्य का ध्यान, और नींद अच्छी लें, लेकिन वो एक्चुअली अच्छी होनी चाहिए। खर्राटेदार नींद जरूर नहीं कि अच्छी हो। रखें अपना ध्यान। धन्यवाद।